बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मुझे उम्मीद है कि आप सब खैर और खैरियत से होंगे। तो सिंध वाले प्यारे साथियों, आज 30 अगस्त से 5 सितंबर तक मौसम कैसा रहेगा, कहाँ कहाँ पे बारिशें मुतवक्के हैं, कितनी शिद्दत में होगी, तो मौसम की तमाम तफसीलात इस वीडियो में मौजूद हैं। वीडियो को शुरू से आखिर तक लाजमी देखें। इस वीडियो को लाइक करें, लाइक तो ज़रूर करें। और आप सबसे छोटी सी रिक्वेस्ट करता हूं, अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर दो, साथ में बेल आइकन को दबा दो। सिंध वाले प्यारे साथियों, अगले 24 घंटों के बाद हवा का कम दबाव पूरी शिद्दत के साथ सिंध में एंटर होगा। हवा का कम दबाव बे बंगाल से निकल चुका है, आज गुजरात में पहुँचेगा। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान राजस्थान में था, आज गुजरात में पहुंचेगा। अगले 24 घंटों के बाद कराची, केटी बंदर, ठट्टा, उमरकोट, मिट्टी, नगर पारकर और थरवाल इलाकों में पहुंचेगा, जो गरज चमक के साथ शदीद मूसलाधार बारिशें बरसाएगा। आज 30 अगस्त पीर का दिन है, तो सिंध के तमाम तर इलाकों में आज मौसम खुश्क और गर्म रहेगा। सिंध के तमाम तर इलाकों में आज हब्स की शिद्दत में इजाफा होगा, गर्मी की शिद्दत में बहुत बड़ा इजाफा होगा और हल्की फुल्की हवाएं चलती रहेंगी। हवा के कम दबाव की वजह से सिंध के तमाम तर इलाकों में आज से कल तक मौसम खुशगवार और गर्म रहने की तवक्को है। कल से सिंध के मुख्तलिफ इलाकों में गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिशों का इम्कान है। कराची, बदीन, ठट्ठा, उमरकोट, मिट्टी, छाछरो, केटी बंदर, नूरियाबाद, सिजावल, डिपलो, किपड़ो, नंगर पारकर, थर पारकर, हैदराबाद, मीरपुर खास, जामशोरो, टंडोलया, टंडो मोहम्मद खान, टंडो आदम, हाला, मटियारी, सांगढ़, इस्लामकोट, शहदादपुर में गरज चमक के साथ मट्टी के तूफ़ान और कहीं हल्की तो कहीं तेज़ बारिशों का इम्कान है। जनूबी सिंध के तमाम तर इलाकों में 1 सितंबर से बल्कि 1 सितंबर से 5 सितंबर तक गरज चमक के साथ बारिशों का इम्कान है। बदीन, ठट्ठा और नूरियाबाद और सिजावल में 1 सितंबर से 3 सितंबर तक मूसलाधार बारिशों का इम्कान है। बाला सिंध के तमाम तर इलाकों में कल से बारिशें स्टार्ट होगी। जिकमाबाद, सखर, लाड़काना, कंडियारो, मेहड़, शहदादकोट, घोटकी, कशमोर, शिकारपुर, गम्बट, कंडियारो, बाला सिंध के तमाम तर इलाकों में कल से बारिशें स्टार्ट होगी। कल 31 अगस्त को बाला सिंध में कहीं कहीं हल्की बारिशों का इम्कान है। 1 सितंबर से 5 सितंबर तक बाला सिंध के तमाम तर इलाकों में मूसलाधार बारिशें स्टार्ट होगी। सिंध के सेंट्रल इलाकों में अच्छी खासी बारिशें होने की उम्मीद हैं। कल 31 अगस्त को मोरो, दादू, सहवण, जोही और नौशहर के मुख्तलिफ इलाकों में हल्की फुल्की बारिशों के साथ गरज चमक होने की उम्मीद है। 1 सितंबर के दौरान 4 सितंबर तक जोही, दादू, मोरो, नौशहर, सहवण, नवाबशाह, दौलतपुर, शाहपुर और ज़ेर सिंध के तमाम तर इलाकों में अच्छी खासी बारिशों का इम्कान है। ये इम्कान सिर्फ महकमा मौसमियात के मुताबिक हैं। दुनिया के मशहूर मॉडल ECMWF, GFS, CMA और GEM उनके मुताबिक कराची से कश्मीर तक गरज चमक के साथ अच्छी खासी बारिशें दिखाई दे रही हैं। कराची, बदीन, ठट्ठा, उमरकोट, मिट्टी, छाछरो, थरपारकर, केटी बंदर और नूरियाबाद और नंगर पारकर में ECMWF और CMA के मुताबिक गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिशें 1 सितंबर से 4 सितंबर के दौरान होने की उम्मीद हैं। बाला सिंध के मुख्तलिफ इलाकों में अच्छी खासी बारिशें होने की उम्मीद हैं इन मॉडल्स की रिपोर्ट के मुताबिक, और सेंट्रल सिंध के तमाम तर इलाकों में हल्की फुल्की बारिशें, चंद मकामात पर तेज़ बारिशें होने की उम्मीद हैं। दोस्तों, जो मैंने शहरों के नाम और इलाकों के नाम बताए हैं जहाँ जहाँ बारिशों के इम्कानात हैं, ये इम्कानात महकमा मौसमियात के मुताबिक और मुख्तलिफ मशहूर मॉडल्स की रिपोर्ट के मुताबिक हैं। बारिशें बरसाना अल्लाह ताला के हाथ में हैं। हम रिपोर्टर्स सिर्फ नई अपडेट देते हैं और इम्कानात बताते हैं। तो मौसम की ताज़ा तरीन हर लम्हा अपडेट जारी रखेंगे। अब तक के लिए इतना ही, शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।